बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं फैसल मसूद हूँ और आपको एसएम के ग्राफिक्स यूट्यूब चैनल में वेलकम करता हूँ। आज मैं आपके लिए एक नई अनबॉक्सिंग वीडियो लेकर आया हूँ जिसमें हम एडिफायर R 1280 DBS की अनबॉक्सिंग करेंगे। एडिफायर R 1280 DBS एक 2.0 बुक शेल्फ स्पीकर है। ये एक मिड रेंज स्पीकर है जिसको हम म्यूजिक सुनने के साथ साथ ऑडियो एडिटिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। एडिफायर R 1280 DBS 42 RMS की आउटपुट पावर जनरेट करता है। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। जी, तो आप ये देख रहे हैं कि हमारे पास एडिफायर R 1280 DBS का जो ओरिजिनल बॉक्स है वो हमारे सामने है। इसको ज़रा मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसके ऊपर आपको एडिफायर का लोगो नज़र आ रहा है, उसके नीचे इसका मॉडल लिखा हुआ नज़र आ रहा है और इसके नीचे आपको इसकी स्पेसिफिकेशंस लिखी हुई नज़र आ रही हैं। इसकी 1 साल की वारंटी है और ये ब्लूटूथ वर्जन 5.0 को सपोर्ट करता है। मैं इसकी चारों तरफ से आपको दिखा देता हूँ। आप ये देख रहे हैं कि आपके पास ये जो मॉडल है ये 2 कलर्स में अवेलेबल है। हमारे पास जो कलर है ये ब्राउन है। इसके अलावा मैं जल्दी आपको इसकी स्पेसिफिकेशंस बता देता हूँ। ये 42 RMS का टोटल आउटपुट आपको जनरेट करके देता है। इसमें ब्लूटूथ वर्जन 5.0 है। इसके अंदर ऑप्टिकल इनपुट के ऑप्शन मौजूद है। इसके अंदर आपको कोएक्सियल केबल भी मिलती है। इसके अंदर आपको RCA इनपुट की ऑप्शन मिलती है। इसके साथ हम एक्सटर्नल सबवूफर अटैच कर सकते हैं और इसको हम 100 वोल्ट से लेके 240 वोल्ट तक इनपुट पावर सप्लाई कर सकते हैं। अब हम इस स्पीकर को ओपन कर लेते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, मैं सबसे पहले नाइफ़ लेके इसको ओपन कर लेता हूँ एहतियात से। खोल लिया। जी, तो आप देख रहे हैं कि हमने इसको खोल लिया है। अब इसको हम ओपन कर रहे हैं और इसकी अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि आपके सामने ये 2 यूनिट्स मौजूद हैं, तो इनको 1 बाय 1 करके हम बाहर निकाल लेते हैं। ठीक है, आप ये देख रहे हैं कि किस तरह से बहुत अच्छे तरीके से ये पैक करके उन्होंने आपको दिया है। ठीक है, इनको 1 बाय 1 हम निकाल के बाहर रख लेते हैं। ये इसका दूसरा यूनिट है। इसके अलावा इस बॉक्स के अंदर आपको कुछ केबल्स मिल रही हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं। इसके अंदर आपको कुछ केबल्स मिल रही हैं, आप देख रहे हैं। ठीक है, आपको RCA केबल, ऑक्स केबल और एक स्पीकर को, एक यूनिट को दूसरे यूनिट के साथ अटैच करने वाली केबल आपको यहाँ पे मिल रही है। इसके अलावा हमारे पास यहाँ पे रिमोट कंट्रोलर हमें मिल रहा है। ठीक है, आप ये देख रहे हैं कि एडिफायर का जो रिमोट कंट्रोलर है 1280 DBS का, वो आपके सामने है। और हमें ये वारंटी कार्ड और इसकी बुकलेट मिल रही है यहाँ पे। ठीक है, इसको खोल के देख लेते हैं। आपके सामने ये एडिफायर का जो वारंटी कार्ड है वो आपके सामने है। इसमें आप देख रहे हैं कि आपको 1 साल की लोकल वारंटी मिलती है और एडिफायर आपको 2 साल की इंटरनेशनल वारंटी देता है। ये इसकी बुकलेट्स हैं। ठीक है, ये रिकमेंड किया जाता है कि आप इसको
इस स्पीकर को यूज़ करने से पहले लाजमी पढ़ें। ये मुख्तलिफ़ लैंग्वेजेस के अंदर आपको यहाँ पे मिल रही हैं। ये अरबिक में है, ये इंग्लिश में है, ठीक है। तो आपको ज़रूर पता होना चाहिए कि आपके सिस्टम के अंदर क्या कुछ है, क्या क्या फंक्शंस हैं, क्या क्या फ़ीचर्स हैं। तो आप इसको यूज़ करने से पहले इसको लाजमी एक बार पढ़ें। ठीक है, मल्टी लैंग्वेजेस में आपको ये बुकलेट्स मिलती हैं। इसके अलावा हमारे बॉक्स में और कुछ भी नहीं है जी। तो अब हम वन बाय वन इन स्पीकर्स को ओपन कर लेते हैं। तो ये दो यूनिट्स आपके सामने आ गए हैं। हम इन यूनिट्स के आगे से इसकी ग्रिल भी उतार सकते हैं। देखिए मैंने इसकी ग्रिल उतार दी है। और आप ये देख सकते हैं कि आपके सामने एक ट्विटर, एक 4 इंच का सबवूफर और एक पोर्ट है जिससे वेंटिलेशन होती है। इसके अलावा मैं दूसरे यूनिट की भी अगर ग्रिल उतारूं तो आपको यहाँ पे 4 इंच का सबवूफर, एक ट्विटर, एक पोर्ट और एक रिसीवर मिल रहा है, जहाँ से हमें एलईडी लाइट भी नज़र आती है और रिमोट कंट्रोलर से आप यहाँ पे आपको सिग्नल्स भी रिसीव होते हैं। आप इसकी क्वालिटी देख सकते हैं। आप ये देख सकते हैं कि इसके पीछे आपको कुछ पोर्ट्स मिल रही हैं, ठीक है। यहाँ पे आप लाइन 1, यहाँ पे लाइन 2 को अटैच करते हैं। ये आपकी ऑप्टिकल केबल की इनपुट है और ये कोएक्सियल केबल की इनपुट है। यहाँ पे आपको सबवूफर अटैच करने के लिए ऑप्शन मिल रही है ऑक्स केबल की। इसके अलावा आपके पास यहाँ पे कनेक्टर है दूसरे स्पीकर के साथ कनेक्ट करने के लिए। ये आपकी पावर इनपुट केबल है। और दूसरे यूनिट के पीछे आपको जस्ट इस यूनिट के साथ कनेक्ट करने के लिए एक कनेक्टर मिल रहा है। आपके ये जो स्पीकर्स हैं R1280 DBS, ये MDF से बने हुए हैं। इसका जो एनक्लोजर है ये वुडन एनक्लोजर है, ठीक है। इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। हमने इसकी पावर केबल को कनेक्ट कर लिया है और हम यहाँ से ऑन ऑफ स्विच के साथ इसको यहाँ पे ऑन कर लेते हैं। जब हम इसको ऑन करते हैं तो आप देखते हैं कि यहाँ पे इसकी जो लाइट है पावर वाली ये ऑन हो चुकी है। इसके अलावा आपको कुछ नॉब्स मिल रही हैं यहाँ पे। ये आपकी वॉल्यूम वाली नॉब है, ये आपकी बेस वाली नॉब है और ये आपकी ट्रेबल वाली नॉब है, ठीक है। अब हम इसको ब्लूटूथ के साथ कनेक्ट करते हैं और इसका साउंड टेस्ट करते हैं।